जैसा कि आप जानते हैं कि आज से तकरीबन 15 दिन पहले से मेरे चैनल पे जो है वीडियोस तो अपलोड नहीं हो रही थी उसकी हाथ ये थी कि मेरे चैनल पे कम्युनिटी गाइडलाइंस सट्राइक आ चुकी थी जिसकी वजह से मैं आप दोस्तों के साथ को, कोई वीडियो शेयर नहीं कर सकता था तो उसके लिए माँ दिखता क्योंकि आज ईदालफ़ितर का दिन है तो आप तमाम दोस्तों को सबसे पहले ईद मुबारक और आज हम जिस टॉपिक पे वीडियो बनाने जा रहे हैं वो सैर व तफरी के मतलब है जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान भर में सख्त तरीन लॉकडाउन लगा हुआ है और इस ईद के मौका पर लोग अपने घरों में महदूस हैं लेकिन कुछ मकामात ऐसे हैं जहाँ पर लोग सैर तफरी करने आ रहे हैं तो हमने आज अड्डा गजयानी की तरफ का रुख किया तो उस जगह पे हमने देखा ये मेरी साइड पे आप देख रहे हैं अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो ये नहर आप देख रहे हैं इसके आसपास में लोगों का बहुत रश दिखाई दे रहा है लेकिन ये रश जो है ये एस ओ पी इसके मुताबिक दिखाई दे रहा है लोगों में फासला भी है और इधर जो भी मामलात हैं यहाँ पे कुछ टिकटॉकर भी आए हुए हैं जी तो नाज़रीन हम पहुँच चुके हैं यहाँ पे अडा के जाने पर लोग जो हैं टिकटॉक स्टार जो हैं वो यहाँ पे आए हुए हैं हमारे साथ इस टाइम दो लोग मौजूद हैं ये हमारे पहले दोस्त हैं जिन्हों को जिन्हें टिकटॉक का नया नया जनून से हुआ है और माशाल्लाह इनके जो फॉलोवर्स हैं वो तो तकरीबन दस बारह होंगे परेशान मत हो ये आप बड़े टिकटॉकर से भी मिलवाएंगे ये शबाजी बदमाश है टिकटॉक पे आप इसका नाम लिख के सर्च कर सकते हैं और ये बहुत अच्छी अच्छी वीडियो बनाते हैं शुमान साहब आप बताएं आप से मुझे शौक पड़ा मेरे स्टाद की वजह से okay. बाकी मामला मेरे अस्ताद से सकते हैं आप इनकी वजह से मुझे टिकट का शौक नहीं आप यहाँ पे नहर के किनारे पे खड़े हैं और ये नहर भी खुलना है अगर आप इसके अंदर कल्टी हो गए तो क्या बनेगा आप मेरे जी आए हो लाहौर शहर से बहावल अगर शहर के तो okay. मुझे कहने लगे हम कई अच्छी सी जगह पर चलते हैं जहाँ पर टिकट बनाएंगे मैंने कहा जो उस नहर के किनारे पे या शापासी बदमाश टिकट पर नाम के जरिए रखा क्या फेमस होने की वजह से अच्छा बदमाशों का लोग ज़्यादा सर्च करते हैं अब हम आते हैं सदाम राजपूत की तरफ और ये बहा नगर से ताल्लुक रखते हैं इनके ता... टिकटॉक पे माशाल्लाह बहुत अच्छे फैंस हैं बहुत ज़्यादा फॉलोवर्स हैं इसके बारे में हम इन्हीं से तफसी से जानेंगे कि ये टिकटॉक टॉक का शौक़ इन्हें कब से पैदा हुआ और इन्होंने कितनी मेहनत की फॉलोवर्स अपने बढ़ाने में और क्या इन्हें मुश्किल दरपेश थी जब इन्होंने नया नया टिकट ज्वाइन किया सदाम साहब आप हमें हमारे नाजर को ये बताएँ कि आपने टिकट कब से स्टार्ट किया था और किस किन मकासद के लिए इसे शुरू किया ट स्टार्ट किया था दो हज़ार सतारह में तो ऐसी वक्त बैठे थे शौक़ पैदा हो गया टिकट तो बनाने का दोस्तों का बिल्कुल ऐसे दोस्तों की वीडियो वगैरह देखते और अपने अंदर एक टैलेंट था वो मैंने दिखाना था अपनी आवाम को अपने पाकिस्तान की आवाम को वो अपना टैलेंट मैंने बहुत ज़्यादा बहुत मेहनत की है मेरे फॉलोर ज़ीरो फॉलोअर का जैसे जैसे वक्त गुज़रता गा मैं मेहनत करता गा और मेरे फॉलोअर बढ़ते गए जैसे जैसे अच्छी अच्छी वीडियो बनाता गया जैसे जैसे लोगों ने मुझे पसंद किया है मुझे माशाल्लाह अच्छे व्यूज़ मिलते हैं अच्छे लाइक कमेंट मिलते हैं अल्लाह का बहुत शुक्र है इस वक्त आपके पास कितना फॉलोवर्स है कि मेरे पास इस वक्त है अच्छा अब आपसे अगर कोई आपका फॉलोवर या आपका फैन जो है वो आपसे ये रिक्वेस्ट करे कि इस नहर के अंदर डुबकी लगा के टिकटॉक बनाओ तो आप क्या करोगे नहीं ऐसे तो नहीं होगा मलिक साहब जिसको कि ये शौक है नहर के पता नहीं नीचे क्या क्या नहीं है हाँ तो ये तो बेसिकल वैसे ही हम खड़े हैं तो इसलिए शूट कर रहे थे, थे। तो के अंदर नहीं बना सकते ये बहुत खतरे वाली बात है की नहीं मैं आपके साथ खड़ा हूँ नाजरीन आपको देख रहे हैं मैं आपके टांग के अंदर रस्सी डाल के के साथ बांध देता हूँ और धक्का नहर में दे देता हूँ फिर नहीं ऐसा नहीं बढ़िया नहीं ऐसी जो वीडियो बनती है ये वायरल नहीं करती है ऐसी ऐसे भी अपना खून निकालोगे रंग लोगे या कोई ऐसा व्यू करोगे या दरख्त पे छाल मार रहे हो या छत पे छाल मार रहे हो ऐसे कोई वीडियो आप बनाते हो तो वायरल नहीं वो करते वो आपकी वीडियो ब्लॉक कर देते हैं, अच्छा, हैं सदाम साहब ये बात आपके साथ मजाकिया की गई थी वो इसलिए की <laughs> गई थी कि आप टिकटॉक का जुनून रखते हैं टिकटॉक का शौक रखते हैं आ, हमारा मकसद था जो सिर्फ यही था कि हमारे जो नाजरीन हैं जो टिकटॉक बनाते हैं उन्हें इन चीज़ों से मालूम हासिल हो सके आ, आपको मेरे ख्याल से सद्दाम भाई की बातों से अंदाज़ा हो गया होगा कि आप टिकटॉक पे मेहनत करते हैं और टिकटॉक पे आपके फॉलोवर्स क्यों नहीं बढ़ते उसकी वजह यह है कि आप नहरों के किनारों पे खड़े होकर ख़तरनाक ट्रेंड बनाते हैं जो टिकटॉक वाले आपके हॉरियो में वीडियो नहीं डालते हैं तो कोशिश करें कि टिकटॉक टिक की पॉलिसी के मुताबिक आप अपनी वीडियो बनाएं और अपने आप को मुतार्फ करवाने के लिए अमली काम करें और लोगों को अपना टैलेंट दिखाएँ और आगे बढ़े आए तो एक सी कोई इजाजत है अल्लाह